ओड टू ए नाइटिंगेल रोमांटिक पोएट जॉन कीट्स ने 1819 में लिखी थी। ये 80 लाइन्स की पोयम है और ये कीट्स की सबसे लंबी पोयम है। पोयम इसके स्पीकर पर फोकस करती है जो रात में अंधेरे में जंगल में खड़ा हुआ है और अंधेरी रात में वो नाइटिंगेल बर्ड की आवाज़ सुन रहा है। ये आवाज़ स्पीकर को बहुत ही खूबसूरत, मधुर और प्लेजरेबल लग रही है। इसके साथ साथ इस बर्ड की आवाज़ उसे ज़िंदगी की कई और बातें याद दिला रही हैं। स्पीकर अपनी डेथ के बारे में, ह्यूमन सफरिंग के बारे में सोच रहा है क्योंकि वो इस दुनिया से कहीं और चला जाना चाहता है। वो असल में नाइटिंगेल की दुनिया में चला जाना चाहता है। पोएम के लास्ट में पोएट अपने आप को अकेला महसूस करता है जब नाइटिंगेल उड़ जाती है। स्पीकर श्योर नहीं है कि उसका ये एक्सपीरियंस रियल था या कोई सपना था। नाउ लेट्स ट्राई टू फाइंड व्हाट पोएम से थ्रू इट्स एवरी सिंगल लाइन। माई हार्ट एक्स एंड ए ड्राउजी नमनेस पेन्स माई सेंस। मेरे हार्ट को एक अलग तरह का पेन महसूस हो रहा है। मेरी बॉडी मुझे महसूस नहीं हो रही और मैं थका हुआ फील कर रहा हूँ। एज थो ऑफ हेमलॉक आई हैड ड्रंक or emptied some dull opiate to the drains 1 minute past and lethe words had sunk. I feel जैसे मैंने हेमलॉक ट्री से बना जहर पी लिया हो, या फिर ऐसा लग रहा है जैसे किसी तरह की ओपियम ड्रग मैंने अभी ली हो। ओपियम अफीम की तरह एक नशीली ड्रग होती है जिसे पहले लोग नशा करने के लिए यूज़ किया करते थे और ये नशा करके मैं लीथे रिवर में गिर गया हूँ। लीथे एक एंशियंट ग्रीक रिवर है और इसके बारे में कई मिथ हैं, जैसे कि अगर कोई इससे पानी पी लेता है तो वो अपनी पास की मेमोरी को भूल जाता है। मीन्स मैं ऐसा महसूस कर रहा हूँ जैसे मुझे अपनी पिछली ज़िंदगी के बारे में कुछ याद ही नहीं है। टाइज नॉट थ्रो एनवी ऑफ दाई हैप्पी लॉट बट बीइंग टू हैप्पी इन दाइन हैप्पीनेस। नाइटिंगेल, मैं तुमसे इसलिए जेलस नहीं हूँ कि तुम कितना खुशी का सॉन्ग गाती हो। मैं ये सब इसलिए फील कर रहा हूँ क्योंकि मैं तुम्हारा सॉन्ग सुनकर बहुत ज़्यादा खुश हूँ कि किस तरह तुम इतना फ्रीली और इतना ब्यूटीफुल गा लेती हो। दैट दाओ लाइट विंग ड्राइड ऑफ द ट्रीज इन सम मेलोडियस प्लॉट ऑफ बीच इन ग्रीन एंड शेडोज नंबरलेस सिंगेस्ट ऑफ समर इन फुल थ्रोट ईज। तुम एक ड्राइड देवी की तरह हो। ड्राइड ट्री की देवी को कहते हैं। मीन्स तुम पेड़ की देवी की तरह अपने हरे भरे और छाँव से ढके घोंसले से गर्मियों की इस रात में अपनी पूरी शक्ति से अपना गाना गा रही हो। ओह फॉर ए ड्राउट ऑफ विंटेज दैट हैथ बीन कूल्ड ए लॉन्ग एज इन द डीप ड्वेल अर्थ टेस्टिंग ऑफ फ्लोरा एंड द कंट्री ग्रीन डांस एंड प्रोवेंशियल सॉन्ग एंड सनबर्न मिर्थ। मैं चाहता हूँ कि मेरे पास एक विंटेज मीन्स पुरानी वाइन हो जो कई साल ज़मीन में दबी हुई हो, जो उन फ्लावर्स का टेस्ट दे जिससे ये बनी हुई है और जिसे पीकर गांव की याद आए और ऐसा लगे कि मैं डांस कर रहा हूँ, खुशी के गीत गा रहा हूँ, खिली धूप को देख रहा हूँ। ओ फॉर ए बीकर फुल ऑफ वार्म साउथ फुल ऑफ द ट्रू द ब्लसफुल हिपोक्रेन। अगर मैं एक बॉटल वाइन की पी लूँ जो मुझे इस कड़कती हुई ठंड से दूर गर्म इलाके में ले जाए। मीन्स मुझे साउथर्न लैंड में होने का एहसास हो जहाँ पर हिपोक्रेन माउंटेन से गिरते झरने का पवित्र पानी मुझे पोएट्री लिखने की इंस्पिरेशन दे। विद बैरिड बबल्स विंकिंग एट द ब्रिम एंड पर्पल स्टेन माउथ दैट आई माइट ड्रिंक एंड लीव द वर्ड अनसीन एंड विद दी फेड अवे इनटू द फॉरेस्ट डिम। मेरे वाइन के प्याले के ऊपर किनारों पर छोटे छोटे बबल फूट रहे हों और जिसे पीने के बाद मेरा मुंह पर्पल हो जाए, उस शराब को मैं पीऊँगा और इस संसार को भूल जाऊँगा और यहाँ से चला जाऊँगा तुम्हारे साथ कहीं दूर घने और गहरे जंगल में। फेड फार अवे डिसॉल्व एंड क्वाइट फॉरगेट व्हाट thou among the leaves hast never known। मैं यहाँ से चला जाना चाहता हूँ और भूल जाना चाहता हूँ इन इंसानों की दुनिया को, जैसे मुझे पहले किसी ने जाना ही ना हो। जैसे नाइटिंगेल तुम्हें किसी को जानना नहीं पड़ता, ठीक उसी तरह मैं यहाँ से चला जाना चाहता हूँ। The weariness, the fever and the fret here, where men sit and hear each other groan। तुम उन सभी थकावट, बीमारी और चिंता से दूर रहती हो जो इंसानी दुनिया का हिस्सा होने के साथ आती हैं, जहाँ लोग एक साथ बैठते हैं और एक दूसरे को दर्द में कराहते हुए सुनते हैं। Where palsy shakes a few sad last grey hairs, where youth grows pale and spectre thin and dies।
जहाँ पर बीमारियाँ और बुढ़ापा आना निश्चित है, और जहाँ पर जवानी ढल जाती है और लोग मर जाते हैं। वेयर बट टू थिंक इज टू बी फुल ऑफ सोरो एंड लीड एन आइड डिस्पेयर्स। इंसानों के लिए सिर्फ सोचना भी दुख और उससे भरी उदासी और दर्द को महसूस करना है। वेयर ब्यूटी कैनॉट कीप हर लस्ट्रस आइज और न्यू लव पाइन एट दम बियॉन्ड टुमारो। इस इंसानी संसार में सुंदरता ज़्यादा दिनों तक नहीं रहती और ना ही लव ज़्यादा दिन टिकता है। अवे अवे फॉर आई विल फ्लाई टू दी। दूर कहीं दूर मैं इस इंसानी दुनिया से कहीं दूर तुम्हारे पास उड़ जाऊंगा। नॉट चैरियोटेड बाई बैकस एंड हिज पार्ट्स। और इसके लिए मुझे बैकस गॉड ऑफ वाइन से राइड लेने की ज़रूरत नहीं है, बट ऑन द वीवलेस विंग्स ऑफ पोइजी थो द डुल ब्रेन परप्लेक्सिस एंड रिट्रेट्स। नो, नहीं, मुझे किसी की मदद नहीं चाहिए। मैं खुद उड़ सकता हूँ अपनी पोएट्री के विंग्स की मदद से, भले ही इंसानी कॉन्शसनेस मीन चेतना मुझे कंफ्यूज और स्लो ही क्यों ना कर दे। ऑलरेडी विद दी नाइटिंगेल, मैं ऑलरेडी तुम्हारे साथ हूँ मेरी इमेजिनेशन में। एंड हैप्पीली द क्वीन मून इज ऑन हर थ्रोन क्लस्टर्ड अराउंड बाई ऑल हर स्टेरी फेज। ये रात बहुत ही कोमल है, डेलिकेट है, और क्वीन मून सितारों से घिरी अपने थ्रोन पर बैठी हुई है। बट हेयर देर इज नो लाइट save what from heaven is with the breezes blown through verdurous glooms and winding mosey ways। लेकिन यहाँ अंधेरा है जहाँ मैं खड़ा हुआ हूँ, बस थोड़ी ही लाइट यहाँ तक पहुँच रही है। पेड़ हरे भरे हैं लेकिन उदास लग रहे हैं। ये लाइट पेड़ों और घुमावदार काई से ढके रास्तों से होकर अपना रास्ता बना रही है। आई कैनॉट सी वॉट फ्लावर्स आर एट माई फीट नोर वॉट सॉफ्ट इंसेंस हैंग्स अपॉन द बो। मैं अपने चारों ओर जंगल में फूल नहीं देख सकता और ना ही ये बता सकता हूँ कि इन पेड़ों से कौन से खुशबूदार फूल लटक रहे हैं। बट इन एम्ब्लैम डार्कनेस गैस ईच स्वीट। अंधेरा मेरे चारों ओर है और मैं कल्पना करने की कोशिश कर रहा हूँ कि मेरे आसपास की जगह में क्या ग्रो हो रहा है। वेयर विद द सीजनेबल मंथ एंडोव्स द ग्रास द थिकेट एंड द फ्रूट ट्री वाइल्ड। ये वसंत का समय है, मतलब स्प्रिंग सीजन है, और जंगल घास झाड़ियों और फलों के पेड़ों से भरा हुआ है। वाइट हाउथ्रॉन एंड द पास्टल इग्लेंटाइन फास्ट फेडिंग वॉयलेट्स कवर्ड अप इन लीव्स। जंगल के फर्श पर पत्तों की गीली घास के नीचे नागफनी और मीठे बेर और बैंगनी वॉयलेट के फूल छुपे हुए हैं। एंड मिड मेज एल्डेस्ट चाइल्ड द कमिंग मस्क रोज फुल ऑफ डेवी वाइन द मरमरस हाउंट ऑफ फ्लाइज ऑन समर ईव्स। और कस्तूरी गुलाब अपनी शानदार सुगंध के साथ गर्मियों की शाम में मक्खियों के गुनगुनाते झुंड से घिरे हुए जल्द ही यहाँ पर आएगा। डार्कलिंग आई लिसन नाइटिंगेल। जब मैं तुम्हारा गाना सुनता हूँ तो मैं सीरियस हो जाता हूँ, मेरा मूड खराब हो जाता है नाइटिंगेल। एंड फॉर मैनी ए टाइम आई हैव बीन हाफ इन लव विद ईजफुल डेथ कॉल हिम सॉफ्ट नेम्स इन मैनी ए म्यूज राइम टू टेक इन टू द एयर माई क्वाइट ब्रेथ। मैंने डेथ को कई बार रोमांटिसाइज किया है और इसके बारे में लिखा भी है। कई बार इसको एक जिंदा क्रिएचर की तरह अपनी कल्पना में बनाया है, अपनी पोएट्री में करैक्टराइज किया है। लगता है मैं इस शांति देने वाली डेथ के प्यार में पड़ गया हूँ। नाउ मोर देन एवर सीम्स इट रिच टू डाई टू सीज अपॉन द मिडनाइट विद नो पेन while thou art pouring forth thy soul abroad in such an ecstasy। और अभी मुझे लगता है कि ये मरने का एकदम सही टाइम है, अपने सारे दुख दर्द खत्म करने का अच्छा टाइम है। ये मैं तुम्हारा गाना सुनते हुए आराम से कर सकता हूँ नाइटिंगेल। ये खूबसूरत गाना अपनी आत्मा से ऐसे ही गाती रहो। स्टिल वुड एज दाउ सिंग एंड आई हैव ईयर्स इन वेन टू दाई हाई रिक्विम बिकम ए सोड। और अगर मैं मर जाऊं तो तुम रुकना मत, गाती रहना, लेकिन मरने के बाद मेरे कानों में तुम्हारा ये गाना वेस्ट हो जाएगा और मरने के बाद मैं इस धरती का हिस्सा बन जाऊंगा और तुम्हारा ये हैप्पी सॉन्ग दुख भरे सॉन्ग में बदल जाएगा। दाउ वास्ट नॉट बोर्न फॉर डेथ इमॉर्टल बर्ड। और तुम मेरी तरह मरने के लिए पैदा नहीं हुई हो इमॉर्टल नाइटिंगेल। नो हंग्री जनरेशन ट्रीट दी डाउन। और ना ही तुम्हारे पास ये इंसानों की तरह भूखी जनरेशन है जो तुम्हें झुका सके, तुम्हें परेशान कर सके, तुम्हें मार सके। द वॉइस आई हियर दिस पासिंग नाइट वॉज हियर इन एंशियंट डेज बाई एम्पर एंड क्लाउन। जो सॉन्ग मैं अब सुन रहा हूँ वही सॉन्ग बहुत बहुत साल पहले
राजा महाराजा के टाइम पर उनके दरबार में सुना गया था। Perhaps the self same song that found a path through the sad heart of Ruth when, sick of home, she stood in tears amid the alien corn। शायद ये सॉन्ग बिब्लिकल टाइम मीन जीसस के टाइम से अब तक चेंज नहीं हुआ है। ये तब से जब रुथ नाम की औरत विडो हो गई थी और उसके परिवार के सारे लोग मर गए और वो अपने हस्बैंड की माँ के साथ रही, तब तक के उसने अपनी काइंडनेस और अच्छाइयों से एक अच्छे इंसान का दिल न जीत लिया। मतलब रुथ बिब्लिकल टाइम की एक मिथिकल कैरेक्टर है। द सेम दैट ऑफ टाइम हैथ चार्म्ड मैजिक सीजमेंट्स ओपनिंग ऑन द फॉर्म ऑफ पेरिलियस सीज इन फेरी लैंड्स फॉरलॉन। ये वही मैजिकल सॉन्ग है जो किसी खतरनाक समुद्र के किनारे बने किसी किले की विंडो से सुनाई दिया होगा। ये वही सॉन्ग है जो सुनसान जगह से भी सुना जा सकता है जहाँ पर परियां रहती हैं। फॉरलॉन, द वेरी वर्ड इज लाइक ए बेल टू टोल मी बैक फ्रॉम दी टू माई सोल सेल्फ। मैं फॉरलॉन वर्ड के बारे में सोच रहा हूँ जो मुझे फिर से अकेला होने का एहसास दिला रहा है। एडियो, गुड बाय नाइटिंगेल। The fancy cannot cheat so well as she is famed to do deceiving elf। मेरी इमेजिनेशन मुझे धोखा देकर ये नहीं महसूस करा रही है मुझे कि रियल में मैं तुम्हारे साथ उड़ सकता हूँ, और मुझे लगता है तुम इसी तरह धोखा देने के लिए जानी जाती हो। एडियो, एडियो ये गुड बाय के लिए स्पेनिश वर्ड है। एडियोस मीन्स गुड बाय, गुड बाय। The plaintive anthem fades past the near meadows, over the still stream, up the hillside। जैसे ही तुम घास के मैदानों के पास और पास की नदियों की लहरों के ऊपर और पहाड़ी की ओर उड़ती हो, तुम्हारा गाना, तुम्हारा सॉन्ग धीमा होता जाता है। And now that is buried deep in the next valley glades। और अब तुम्हारी आवाज़ गायब हो चुकी है, लगता है अगली घाटियों में चली गई है। Was it a vision और अ वॉकिंग ड्रीम? क्या ये पूरा एक्सपीरियंस रियल था या मेरा कोई वहम था? फ्लैट इज दैट म्यूजिक, डू आई वेक और स्लीप? नाइटिंगेल का सॉन्ग खत्म हो चुका है। क्या मैं जगा हुआ हूँ या सो रहा हूँ? मीन्स जब नाइटिंगेल चुप हो जाती है तो किड्स को एहसास होता है कि ये जो मैंने एक्सपीरियंस किया अभी, क्या ये सच्चाई थी या मेरा कोई सपना था? और इसी के साथ में ये पोएम यहीं पर ख़त्म होती है। So we shall meet you in next video with new poem, A Valediction Forbidding Morning। So goodbye for now till next video।